Hi friends, welcome back to this new vlog and I hope you absolutely fine. तो आज वीडियो निश्चित रूपे गोटे मजादार हवा को जाऊँ कहीं आज गोटे फ्रेंड तो मैरेज अच्छी तो लॉकडाउन पीरियड किपर मैरेज सेलिब्रेशन करा जीवो बहुत हल्का फुल्का से करा जीवो फिर भी आई ट्राई टू गो देयर एंड want to very much excitement for must there yes okay आई तो निश्चित रूपे जीवा बट ता पूर्व मैं आपको कहि रखा चाहे कि गोटे सुंदर ब्लॉग आज मैरेज आसबार अच्छे देखा जाओ मो बेस्ट फ्रेंड मजा था कह बढ़िया कथा कह आज जबरदस्त कथा कह ओके वेट आपण तो आमको चढ़ी मान देखना तो आज आपण को पूरा सिनेमैटिक स्टाइल चढ़ी मान देखे ओके चल देखिए चढ़ी मान केमती अच्छे चढ़ी मान भाई पूरा फैमिली होते क्यूटेस्ट वर्ड्स ओके लेट्स सी क्यूट लगुन सुपर डुपर जोड़ी एंड भीतर तो पूरा एक्साइटमेंट मूड अच्छा ऑस्ट्रेलियन हमारा सुआ एंड दीज आर दी सुपर गोटे भल जिनस प्रिपेयर कर अच्छे आपण निश्चित रूप जनइबी गला सियोर एवं जो चढ़ई मन सब देखिले केमती लगे तो निश्चित रूप कमेंट बॉक्स में जनइबी आउ कि चढ़ई आनिया ताकू मते जनइबी तो काली की आप अपेक्षा करता तो गोटे सुंदर ब्लॉग आसा जाऊँगी कुछ मजेदार ट्विस्ट वाला मो सांगर आज बाहर अच्छी बेस्ट फ्रेंड काली गोटे जबरदस्त वीडियो आसने आप वेट करते देखिए काली केमती लगे से वीडियो और गोटे जबरदस्त मजा कथा कह से वीडियो काली माने 100% ट्विस्टेड वाला वीडियो थी काली ब्लॉग से सियोर आस ओके भाई कोरोना रे सोई माने व्यस्त लगना कुआडे भी जाई हो माने विरक्त लगुच ऑर्गेनाइजेशन तरफ कि जहाँ भी काम थी क्या आम जो कटक डिस्ट्रिक्ट इतने सारा कोरोना बाहर बाहर को जावा भी डर लगुच कौन करवा मास्क फाक्स पिंधिक गला बेलू विरक्त लगुच माने बहुत रेस्ट्रिक्शन भर शोब तो केते मनुष्य शोब घरे बस तो जहाँ करा कम कर गोटे ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन तो बहुत जिन सब कर जानी कर्मवीर गौड़ शंकर राय सेवा सहायक संघ सर्च कर फेसबुक रे आप जापर यूट्यूब सर्च करूँ मो प्रोफाइल को जातु लाइक पेज जातु जाऊँ चढ़ी पानी टाइम होगा ओके तो आप सर्च कले जापर गौड़ शंकर सेवा सहायक संघ गोटे सोशल ऑर्गेनाइजेशन आप जा लाइक पेज मत शेयर करेंगे लाइक करेंगे पेज को एवं जापर आम संघर केत कौन हो ओके कोरोना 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 कितने कोरोना हम इंडिया तो थर्ड स्टेज हम नहीं गले
ओडिशा तो आमर हाईली पूरा ग्रो कर चलछि। तो प्लीज भाई मैंने समस्ते पूरा सिंसियरली निज जीवन सब जाऊँ बाहर को दरकार नहीं तो बाहर के जाओ। ओके तो आम ब्लॉग एथर डेली यूट्यूब रे ब्लॉग आसार अच्छे सबु बेले पूरा शेयर सब्सक्राइब लाइक करी पूरा मजेदार कर देबा। ओके आज ब्लॉग रे तो आमर मैरेज टा आज आसी न पारे मे भी राति आज आसपारे ब्लॉग टा एडिटिंग कर राति पकड़ा पड़े जदि आज न आसला तो पक्का काली आसबे काली आप केबे भी मिस करेंगे। ट्विस्टेड वाला वीडियो अच्छे 100% केते सांग भाई देखा कौन हम कोरोना देखा तो मजा तो निश्चिंत लगे। ओके केबे मिस करेंगे एक्चुअली। बर्तमान मुझे चढ़ी चढ़ी पानी फानी देवार अच्छे पानी फानी दे देके आसे बाद मेडिसिन पड़ेगी पूरा मेडिसिन इतने पड़े अच्छे कौन देखो चलना किसी सांग मान कहवाई चाहूँ वीडियो माध्यम जो मैंने देखते अच्छा कोरोना टाइम रे फोन न कर फोन केतेबेले कर कोरोना समय तो कथा बाहर अच्छे ना आगुरी भल हम हाय राजा कौन कर कौन करिया कौन ना फिस्ट करिया ना नहीं बुलिया जीव ना नहीं मुझे अफकोर्स सब राजी अच्छे कि कोरोना वाले टाइम रे फोन करिया तो भूली जाओ तो मैंने भूलिया कथा नुह एक्चुअली कोरोना तो जमती है बहुत सारा आम बिजनेसमैन आरंभ कर जॉब बिजनेसमैन बेकारी समय तो बहुत वृद्धि पाला भारत में तो ओडिशा तो नंबर 1 बर्तमान भारत में बेकार समस्या वृद्धि पाइलानी कौन करेंगे पिला कुआड़े जी बाहर जाते मन खटिया तो घर पलि आसले तो कोरोना केबे जीव भगवान तुमको भी जना कोरोना गले आटलिस्ट आम मैंने सब मोर भाई मैंने समस्त कम करें कि बाहर जापर जॉब कि ओडिशा तो 2 वर्ष जाए गवर्नमेंट जॉब को बंद कर सारे कौन करा भाई जॉब जब 2 वर्ष बंद होता सरकारी स्तर में प्राइवेटकरण कौन कर प्राइवेट वाले तो जॉब देवे ना देखा जाओ कौन हो कोरोना सरीगला कि ऑलवेज योर मास्क एंड अवॉइड द गैदरिंग प्लेस फॉर योर सेफ्टी। जदि तुम मान कि मतलब फेसबुक रे फॉलो करना फेसबुक रे मो फेसबुक पेज सत्यजित के फॉलो करना देन फॉलो जल्दी जल्दी कर दियो एवं यूट्यूब में सब्सक्राइब कर दो आगामी दिन में सब ब्लॉग्स आसार अच्छी पर डे जहाँ भी गोटे ना वीडियो छाड़ा एवं कंप्लीट करवा अति शीघ्र 100K। ओके तो जब फेसबुक रे फॉलो करना तो डेली से किसी ना कि लाइव मोर जाऊँगी किसी मैसेज मत जाऊँगी आमर ओडिशा एवं सोशल मीडिया किसी मैसेज मत जाऊँगी सो प्लीज फॉलो कर दियो सत्यजित साहू को फॉलो करा एवं यूट्यूब चैनल में सब्सक्राइब कर ट्विटर जो ना सत्यजित साहू गोटे पूर्व एस बसई दो तो सब जगह लिंक तले देदेवी फॉलो कर जल्दी जल्दी तो आउ टे बाहर सांगर मैरेज को बाहर जहाँ भी होना कहीं आउ टे गले बर्तमान बाहर सांगर मैरेज को आज जहाँ भी सब है काली ब्लॉग निश्चित रूप से देखा दिन मान सबू जगह स्टोरी काली ब्लॉग पकेबी तो सब्सक्राइब कर मो चैनल यूट्यूब चैनल को सत्यजित साहू बर्तमान जो रेड कलर ये देखा सब्सक्राइब कर शेयर करूँ लाइक सब्सक्राइब शेयर करूँ कमेंट जनातु आउ केमती केमती कर तो आगुरी जेहेतु यूट्यूब चैनल था बर्तमान मुझे चाहूँ पर डे यूट्यूब चैनल किसी स्टोरी पकेवाई आम जो प्रत्येक दिन किसी काम पूरा सर्टकट कर पकेबार अच्छे तो फेसबुक यूट्यूब चैनल को एवं ट्विटर चैनल जहाँ क्वेश्चन मत पचारि पार आशा। ओके दोस्तों काली फोन देखा न्यू ब्लॉग सहित एवं काली गोटे मजादार वीडियो आसार अच्छी ट्विस्ट वाला वीडियो आसार अच्छी काली पर वेट करथांतु एवं चैनल को मुझे सब्सक्राइब करूँ। धन्यवाद टाटा बाय बाय।